जो चोर गाड़ियों को चोरी करके ले जाते हैं। आज उनके गाड़ियों का पाप डे बनेगा। आओ देखते हैं कौन सी गाड़ी चोरी की है। लगता है यही गाड़ी चोरी की है, लेकिन उसे देखने से पहले बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती मान लिख दे। और इसका तो पाप डे बन ही